ये पूरी स्क्रीन आएगी इसमें। चलिए, वंस अगेन आई डू अपोलोजाइज फॉर द डिले एंड दिस शुड हैव बीन प्रीटी सीमलेस, लेकिन बहरहाल हमारा थोड़ा टाइम ज़ाया हुआ इसकी वजह से। तो जैसे मैंने कहा कि थोड़ा सा इंट्रोडक्शन होगा टू द ओबी एंड होपफुली विल जस्ट गो वेरी स्मूथली फ्रॉम दिस पॉइंट ऑन। एंड जैसे मैंने कहा कि वन ऑफ द प्रॉब्लम्स दैट वी हैव आइडेंटिफाइड इज दैट अ लॉट ऑफ पीपल इवन दो दे आर यूजिंग CLOs एंड PLOs, आपने जिक्र किया, एंड देयर इज अ लॉट ऑफ फोकस ऑन CLOs एंड PLOs, लेकिन व्हाट वी हैव ऑब्जर्वड इज दैट अ लॉट ऑफ दैट वर्क इज बीइंग डन रेट्रोस्पेक्टिवली। यानी कि हमारे जहन में ख्याल है CLO PLO की रेटिंग होनी चाहिए, वी शुड हैव दैट थिंग, दैट सॉर्ट ऑफ पैराडाइम and that parameter, and a lot of people are not really following the way it is supposed to be. Kya kar rahe hain ki wo, they are like retrofitting it after the fact. Ek aksar dekha gaya hai ki course folder banate waqt jo hai wo logon ke concerns aate hain, they try to fit in different you know, whatever they have taught into defined CLOs and PLOs. So what I want to do, or hopefully the takeaway or the learning outcome of this session should be that we have an appreciation of what this whole thing is about and have sort of internalize it and then maybe apply it in a better way. theek hai, to main thoda bahut is pe start karunga, ye wo link hai jahan se aap kar sakte hain. once again these slides hopefully in a smoother fashion are going to be available for you in video. theek hai, sabse pehle thoda sa ek overview hai OBE ke bare mein, aur isme hum log ek question hai jo hum sabko, let's say it's a question that I hope that everybody has a has an opinion on this question, which is what does education you know traditionally entail. So I hope that all of us can agree that traditionally agar hum education ki baat kar rahe hain, we will think about a curriculum, and normally when we think about the curriculum, we are thinking in terms of content. I would say a lot of us think of it in terms of a book maybe, and in terms of subjects that we have to teach. Phir there's some investment in time or in thought regards to how that content is going to be delivered and then how the students are going to be evaluated. aur hum ummeed karte hain ki ye tamam ki tamam cheeze jo hai hamari academic goal ki taraf contribute karengi. so traditional academic goal jo hai, I will not go into the details of, there's a lot of you know work going on in academic research itself, lekin has been identified by academicians ki it has been focused towards transferring knowledge, and this approach is something that we want to move away from, and we want to move away towards an approach jahan pe hum human thinking ko cultivate or develop kar sakte. theek hai, so these are all things which will make sense, right? hopefully sawal ye hai ki where do we begin to improve human thinking in context of academics. so iske liye a good starting point is to study learning systems. there are many learning systems that are there, historical learning systems, and there are many learning systems that are you know being developed, aur kai aise learning systems hain ki kai iterations jo hai hamare paas hain, aur we have very mature models. so there are a few models which we are you know I've just mentioned over here, but one model that we will look into would be outcome based education. that's what we are focusing on, and I hope that we can all agree that we can gain key insights into these systems judging how students are evaluated. student evaluation jo hai wo key hai, kyun? kyunki jo hamari outcome hai wo at the end of the day is going to reflect if not completely at least massively in the way we evaluate students and how that evaluation is going to turn out. so आई होप के हम लोग अग्री कर सकते हैं कि डिग्री प्रोग्राम जो है उसमें कुछ हमारे पास कोर्सेज हैं, स्टूडेंट्स की इवेल्यूएशन होती है पर कोर्स ना कोर्स टू कोर्स बेसिस. उसके बाद क्या होता है कि आप अगर वो सक्सेसफुली एक कोर्स की इवेल्यूएशन में कामयाब होता है तो हम कहते हैं वो कोर्स उसने तो कामयाब हो गया, कोर्स हासिल कर लिया है, और अगर वो तमाम कोर्सेज का मजमू को हासिल कर लेता है तो हम कहते हैं कि उसने डिग्री हासिल कर ली. ठीक है, तो ये हमारी ट्रेडिशनल अप्रोच है. इस अप्रोच के अंदर कुछ इश्यूज हैं, इसमें कुछ लिमिटेशंस हैं, और वन ऑफ द लिमिटेशंस इज, ये पहले भी हम जो लोग आ चुके हैं वो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं,
एक लिमिटेशन ये है कि इसमें हमें सिर्फ ये पता लगता है कि क्या आया कि स्टूडेंट पास हुआ है या फेल हुआ है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि या फर्ज करें कि नंबर लिए हैं, ठीक है, और हमारे पास हो सकता है दो स्टूडेंट्स ऐसे हों जिनके सेम ग्रेड्स हों, 75 मार्क्स हैं दोनों, लेकिन हो सकता है कि एक स्टूडेंट जिसके 75 मार्क्स हैं वो एक डिफरेंट स्किल सेट या डिफरेंट कॉम्पिटेंसी उसने गेन की उसी क्लास से, और एक और स्टूडेंट है जिसके 75 नंबर ही हैं लेकिन उसने ऑल टुगेदर कुछ और उस क्लास से गेन किया है. All of this information is not really visible on a transcript. And that's the problem right now. So, traditional evaluation jo hai, wo aapke student ki knowledge ki depth ko nahi batati, uski nature ke baare mein nahi batati ki uski nature kya hai. It is not telling us anything about the level of competence in different mediums or dimensions. Iski ek achhi misal hai, somebody, Dr. in fact, Dr. Junaid Mughal, aapke jo unhone introduce kiya tha, unki, he often gives this example, ki aap reference letter imagine karein. Aap mein se, I'm sure ke bahut sare logon ke students aate honge, aapke paas reference letter. Koi aap bata, koi volunteer karna chahega, ki kya, what are the type of things they ask you to write? Kahi dafa to humare hota hai, students reference letter likh ke le aate hain. Jisme pata lagta hai ki ji, dunia ka sabse kabil like student yehi hai, aur aapne kya karna hota hai, sign karna hota hai. Again, I'm hoping that many of you do actually write reference letters. Yes, sir. Bilkul. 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 Bilkul aisi hai. Matlab, aap very rightly so, you are highlighting skill set. But the thing is ke what they are gaining in the class should qualify as a skill as well, shouldn't it? And but the point is ke these are not being quantified in a transcript. Aapne sari baatein ki na, how they perform under pressure, how they perform hands on, how they perform with the team, and I can add other stuff like how good their communication is, how good their conduct is, and so on and so forth. Now, all of that information is not visible on the transcript, and that's the reason why you actually have this thing where you require, agar aapke students jo hain they are going abroad, for example, they need a reference letter, because a reference letter can actually, kai log kya karte hain ki they talk about academics, but the thing is, I know, being, I mean, having been on the other end of the spectrum, okay, you're not really interested in academic information in a reference letter, because if I'm getting a student, I can already see his transcript, his or her transcript, okay? But what I want to know is other stuff, jis tarah aapne bhi bataya. This is obviously a shortcoming in the transcript itself. So I think this is the best sort of summary of the spirit of why we want to move towards OBE, which is that we want an, you know, post-evaluation document that is going to reflect all of these skills and attributes and competencies that the student has gained, which is not traditionally evaluated. So we want that to reflect in the transcript. जिस तरह भी आपने बात की, अमूमी तौर पे इस तरह की चीजें जो हैं वो डिस्कस होंगी, क्रिएटिविटी एंड सो ऑन सो फोर्थ, बट दीज आर नॉट फाउंड इन द ट्रांसक्रिप्ट. सो वी नीड अ मोर रिफाइंड पैराडाइम जिसके अंदर ये सारी चीजें हो रही हूं, और यू विल सी दैट ओबीई इज वन सच पैराडाइम. इट्स नॉट द ओनली वन, बट इट्स वन सच सिस्टम. ठीक है, अच्छा, यहाँ पे मैं आई वुड लाइक टू एड कि द रीजन व्हाई वी आर स्टिकिंग पर्टिकुलरली विद वन way of evaluation, that's OBE, is because it's a requirement in our department. Any course that is being taught in our department is mandated by the Pakistan Engineering Council to follow this particular paradigm. So that's, I'm not going to talk about the merits and demerits of this system or any other system. So, but let's agree that this is going to be a, I hope by the end of this rather interaction, we'll be able to agree, all of us, that this is a better system compared to what we are doing traditionally. That's my hope. हम ये देख रहे हैं कि we need to implement OBE based education as per our conditions of our membership for the, you know, or rather as per the conditions of the Washington Accord. और इसमें हमारा जो focus होगा वो ये है कि तमाम वो deficiencies जो हमारे traditional education में, जिनका मैंने अभी जिक्र किया, वो वहाँ पे mitigate हो. मतलब I hope कि you can appreciate कि यहाँ तक कहना तो बड़ा आसान है, simple सी बात है कि एक रेफरेंस लेटर के अंदर मैं इतने सारे एट्रीब्यूट्स का जिक्र कर रहा हूँ तो ये चीज़ मेरी ट्रांसक्रिप्ट पे आनी चाहिए. लेकिन आई एम श्योर दैट ऑल ऑफ यू कैन अप्रिशिएट कि अगर मैं कहता हूँ कि ट्रांसक्रिप्ट में आनी चाहिए, इसका मतलब ये है कि मैं जब
को evaluate करूंगा at the time of designing whatever evaluation technique I am using, I will have to be cognizant and aware कि जी मैं इस skill को, इस attribute को, इस वाली competency को check करना चाह रहा हूँ. And you actually have to then now quantify and map the competency with your evaluation. तो इसमें फिर ये जो चीज होती है, it becomes slightly, let's say, as teachers, it's a slightly, let's say, higher load on us initially, I would say. Lekin, this is the key thing which I would like you to take away from this session. वो ये है कि जब आप evaluation तैयार करें, उस वक्त आप बिल्कुल aware हों कि आप किस चीज को test करना चाहते हैं, और उस चीज को सामने रख के आप evaluation तैयार करें. And unfortunately, one of the things that has been observed in the department, because we do go through that evaluation process quite a bit, is ke agar courses hote hain, aapne CDFs dekhi hongi, aur CDF ke andar bataya hota hai ki ye CLOs hain, but people don't really have a very good deep understanding of the CLOs. And what they do is ke after the exam ends, they try to fit in what they have already done onto those CLOs, for example. That's something that we want to make sure that doesn't happen. What the approach you want to look at is at the very beginning of the semester, you should have a very clear idea of the types of outcomes you're expecting from the students. But if your mind will be clear, that should inform how you design the course, that should inform how you deliver the course, and that should inform and find, you know, from the basis of how you evaluate. तो ये सारी की सारी deficiencies हैं, और ये हम लोग जो outcomes होंगी इनको हम डिफाइन करते हैं. हम आगे देखेंगे कि वो आती कहाँ से हैं, वो आउटकम्स बताता कौन है कि आउटकम्स क्या होनी चाहिए. लेकिन प्राइमरीली जो है वो आउटकम्स हमारी मार्केट की और इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट्स है, स्पेशली सिंस दिस इज अ प्रोफेशनल कोर्स. यू नो द अल्टीमेट गोल इज के व्हेन समबडी ग्रेजुएट्स लाइक विद एन इंजीनियरिंग डिग्री फॉर एग्जाम्पल, तो अगर वो मार्केट में जा रहे हैं, वट एवर द एक्सपेक्टेशन ऑफ फ्यूचर एम्प्लॉइज इज, दे शुड मीट दोज एक्सपेक्टेशन. इसमें एक बात और भी है कि जो भी हम इवेल्यूएशन करते हैं, दैट शुड बी क्वांटिफाइबल एंड ग्रेडेबल. ऑब्वियसली अगर वो क्वांटिफाइबल नहीं होगी और ग्रेडेबल नहीं होगी, तो मैं उसको ना मार्क कर सकूंगा, ना उस पर कोई नंबर लगा सकूंगा, ना मैं बता सकूंगा कि आया कि स्टूडेंट कॉम्पिटेंसी गेन की कि नहीं की. थोड़ी सी दो छोटी सी स्लाइड्स हैं, वेरी क्विकली शो यू के एम्प्लॉयर्स, ये इंजीनियरिंग के हैं, एम्प्लॉयर रेटिंग ऑफ स्टूडेंट क्वान्टिटीज रादर. उसमें आप देख लेंगे, आपको नजर नहीं आ रहा, और जिनके पास फोन है, आप अपने फोन पे इफ यू वांट टू डाउनलोड दी स्लाइड्स, यू कैन गेट इन क्लोजली. कम्युनिकेशन, ऑनेस्टी, टीम वर्क, इंटरपर्सनल स्किल्स, वर्क एथिक्स, एनालिटिकल स्किल्स, ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स, लीडरशिप स्किल्स, सेल्फ कॉन्फिडेंस. GPA जो है इज फीचरिंग वे डाउन देयर, एंड दीज आर फॉर इंजीनियरिंग जॉब्स. इसी तरह से अ मोर लाइक रीसेंट सर्वे, आपको अगर नजर आ रहा हो, मैं थोड़ा सा इसको ज़ूम इन कर लेता हूँ, इट्स नॉट अ वेरी गुड, होप यू कैन सी कि ये सारी स्किल सेट्स हैं जो कि मस्ट हैव हैं. सो इफ यू लुक अवेयर द लेजेंड, ये डार्क वाला बार है, दीज आर एसेंशियल स्किल्स, जिनके बगैर नौकरी नहीं दी जाएगी, और जो लाइट बार है, दीज आर गुड टू हैव, आर अ वेरी इंपॉर्टेंट स्किल. इफ यू लुक अवेयर दैट अ लॉट ऑफ दीज स्किल्स, अगर हम इंजीनियरिंग फैकल्टी के परस्पेक्टिव से सोचें, स्पेसिफिकली मैं अगर अपनी बात करूँ, बीइंग एन इंजीनियर, बहुत सारा फोकस हमारा टेम्स टेक्निकल स्किल्स पे और न्यू टेक्नोलॉजीज पे, एंड दे आर लाइक फीचरिंग वेरी लो डाउन द पैकिंग ऑर्डर. तो मतलब दिस इज सॉर्ट ऑफ एन रिफ्लेक्शन ऑफ द नीड फॉर अस टू मूव अवे फ्रॉम, सॉरी यस, नहीं नहीं, इंटरनेशनल है. आई विल पुट अ रेफरेंस इन देयर एज वेल. I mean, this is, I'll tell you, sorry, I'll take questions in the end if you don't mind it, ठीक है? लेकिन I'll just very briefly comment that especially हमारे जो tech sector है, and be it, and this is very much true for electrical engineering and computer engineering, even computer sciences, that the trends in the market are, they lag slightly behind the West, but they follow them very closely. So if something, if you have a trend, something that was like trending maybe in 2016-17, anywhere in the world is going to be a standard here.
I would say on average in a couple of years. So that's, and this is not just an issue of, you know, something that is coming from West or Pakistan. These are needs and requirements that have been identified, and these are skills that, you know, engineers require. So agar aap isme koi bhi skill dekhe na, communication ki skill hai, work in a team ki skill hai, to think out of the box hai, creativity, innovation, all of these skill sets, if somebody does not have these skills, even if they're working in Pakistan, matlab ki they will struggle. Ab problem ye hai ki, I mean, hum chahte hain ki ye skills hum log unko dein students ko, aur hum chahte hain ki ye skills jo hain inko matlab sikhai jaye, in skills ko grade kiya jaye, aur ye skills jo hain wo transcript ke upar reflect kare, taaki jo future employees hain wo is cheez ko dekh ke koi faisla kar sakenge ki ye hamare kis matlab caliber ka student hai, hum kya cheez produce kar rahe hain. So thoda sa main ab OBE ki detail mein ja raha hu, but I hope ki that you understood this, you know, why this approach is important at all. OBE ke andar hum log jo hain academic deliverables ko basically, usme do parameters hote hain. Ek hoti hai ki uski type kya hai, ये जो आप डिलीवरेबल है उसकी टाइप क्या है, और एक उसकी डिलीवरेबल है कि उसकी लेवल क्या है. यानी कि अगर मैं कहूँ कि एक टाइप है नॉलेज अंडरस्टैंडिंग, तो उसका जो कम्प्लेक्सिटी होगी वो ये है कि उसकी बेसिक नॉलेज है कि अंडरस्टैंड एडवांस कम्प्रिहेंशन है, या वो एनालाइज करने के काबिल है, या वो उस चीज़ को देख के कुछ और सिंथेसाइज कर सकता है, या वो किसी और की प्रोडक्ट को एवेल्यूएट कर सकता है. सो दिस वुड बी डिफरेंट लेवल्स ऑफ ऑफ दैट पर्टिकुलर टाइप. ठीक है, तो हमने क्या करना है कि टाइप एंड कम्प्लेक्सिटी को किसी स्टैंडर्ड पैराडाइम के ऊपर नापना है. स्टैंडर्ड क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली आई एम श्योर कि आप माशाल्लाह से सारे तजर्बाकार फैकल्टी मेंबर्स हैं, हर एवरीबॉडी इज गोइंग टू कम अप विद सम काइंड ऑफ पैरामीटर, सम काइंड ऑफ मेजर टू डू दैट, टू डिफाइन डिफरेंट डायमेंशन एंड टू डिफाइन डिफरेंट लेवल. लेकिन ऑब्वियसली इफ यू आर वर्किंग इन एन एनवायरमेंट जहाँ पे हमने यू नो इन सिंक काम करना है एंड इवेल्यूएशन भी करनी है, वी नीड टू डिफाइन सम स्टैंडर्ड्स. ठीक है, तो और वो जो स्टैंडर्ड्स होंगी उनसे हमें ये पता लगेगा कि स्टूडेंट ने क्या एक्वायर किया है रादर देन व्हाट द टीचर हैज डिलीवर्ड. नाउ दिस इज अ वेरी की पॉइंट आई वांट टू स्टे ऑन फॉर अ सेकंड, बिकॉज अभी तक जब हम लोग पढ़ाते हैं, जैसे मैंने शुरू में बात की कि हमारे जहन में ख्याल होता है कि हमारे पास चैप्टर्स, छः चैप्टर्स मैंने पढ़ाने हैं या सात चैप्टर्स पढ़ाने हैं, या ये टेक्निक्स पढ़ानी है या ये टॉपिक्स पढ़ाने हैं. जो मैं बात अभी कर रहा हूँ, द वे आई एम डिलीविंग द सेंटेंस, दिस इज एक्चुअली रिफ्लेक्टिंग द थॉट प्रोसेस दैट यूजली गोज टू आर माइंड. मैंने एज अ टीचर क्या पढ़ाना है, एंड दैट सॉर्ट ऑफ डिसकनेक्ट्स अस विद व्हाट द स्टूडेंट इज गेनिंग, बिकॉज आई कैन डिलीवर ऑल ऑफ दीज थिंग्स without having any connection or a, you know, semblance of consequence with regards to what the student has acquired. Agar meri discussion ye ho ki I want to see what the student in terms of skills, distinct skill sets has acquired, meri puri ki puri jo paradigm hogi wo shift hogi, and the way I will evaluate you know my student will also change. Kyunki maine kya karna hoga, apni evaluation mein ye cheez demonstrate karni hai. मैंने अपनी वैल्यूएशन में ये डेमोन्स्ट्रेट नहीं करना कि मैंने छः चैप्टर पूरे कर दिए हैं या आठ चैप्टर पूरे कर दिए हैं. मैंने अपनी वैल्यूएशन में ये डेमोन्स्ट्रेट करना है कि स्टूडेंट्स ने ये स्किल्स एक्वायर कर दिए हैं. इसलिए एट द स्टार्ट ऑफ द सेमेस्टर, अब आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, हम सबके लिए इंपॉर्टेंट है कि हम पहले देखें PDF उठा के कि हमारा कोर्स हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, या रादर के हमारे स्टूडेंट से क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, और फिर उन स्किल सेट्स को मैंने किस तरह से स्टूडेंट्स के अंदर इंस्टॉल करना है, एंड व्हाट आई विल यू नो डू. बहरहाल हमने जैसे कहा कि एक स्टैंडर्ड है, आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर फेमिलियर विद इट, सो आई विल गो वेरी क्विकली थ्रू द स्टैंडर्ड. द स्टैंडर्ड इज नोन, वन ऑफ द स्टैंडर्ड्स वी आर फॉलोइंग इज ब्लूम्स टैक्सोनॉमी. ठीक है, तो ये बेसिकली भी दो स्टैंडर्ड्स हैं, एक 1956 का स्टैंडर्ड है, एक 2002 का स्टैंडर्ड है. हम लोग जो है वो 1956 का स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हैं. बेंजामिन सैमुअल ब्लूम जो है एक एकेडमिशियन था, and he was part of a convention that actually came up with the taxonomy of educational objectives. theek hai, abhi hum isko thodi detail mein dekhenge. Baral is group ne ek aisa tarika jo hai wo find kiya jiske andar aap
क्लासिफाई कर सकते हैं थिंकिंग बिहेवियर्स को और आप वो अप्लाई कर सकते हैं इन टीचिंग. तो बेसिकली देयर और टैक्सोनॉमी का भी मतलब आई एम श्योर मेनी ऑफ यू आर फ्रॉम यू नो इंग्लिश टीचर्स यू नो व्हाट टैक्सोनॉमी इज. तो ब्लूम्स टैक्सोनॉमी जो है वो हमें टर्मिनोलॉजीज प्रोवाइड कर रही है जो कि हमें स्पेसिफिसिटी और कॉम्प्लेक्सिटी बता रही है. बेसिकली हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं ये दिस इज टर्मिनोलॉजी ऑफ ब्लूम्स टैक्सोनॉमी. स्पेसिफिसिटी से मुराद है द टाइप ऑफ स्किल द स्टूडेंट इज गेनिंग एंड कॉम्प्लेक्सिटी इज द लेवल ऑफ द स्किल एंड मोर स्पेसिफिकली इट इज डिफाइनिंग three domains, the cognitive domain, the affective domain, and psychomotor domain. So what Bloom's taxonomy is saying is, okay, if a student comes into class and I'm teaching them, there are three types of things I can teach that student. That those three types could be what? Knowledge. It can be something from the affective domain, which has to do something with his feelings, behavior, morality, ethics, and so on and so forth. And then psychomotor would be hands-on skills, motor skills, things they can do physically. And this could be speeches, making presentations, making something with machineries or whatever. Okay? Soft and hard skills, I mean, अंदर आ जाती हैं. Soft skills भी आ जाती हैं. Presentation भी हो सकती है आपकी. ठीक है? Communication भी हो सकती है. Affective के अंदर होगी बहुत सारी चीजें. ठीक है, तो ये तीन हम कहते हैं कि हम तीन किस्म की चीजें जो है उस पर हम स्टूडेंट्स को जज करेंगे एंड इनके अलग अलग लेवल्स बताए हुए हैं. अगेन इसमें आपको नजर नहीं आ रहा होगा. आई डू वंस अगेन अपोलोजाइज फॉर द वेरी पुअर क्वालिटी ऑफ द प्रेजेंटेशन. अगर आप देखेंगे इन द शेयर्ड फाइल यू विल बी एबल टू रीड व्हाट्स रिटन हियर. लेकिन व्हाट यू हैव इज इंक्रीजिंगली हायर लेवल्स ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी एंड कॉग्निशन in the affective domain and the psychomotor domain. Aur agar aap obviously isme mujhe bhi mushkil ho rahi hai padhte hue, lekin iske andar jo yahan verbs likhe hue hain, these are basically the sort of questions you would ask if your evaluation corresponds to this level. Aaj ke taur pe agar aap iska pehla level knowledge hai, usme aksar aapke sawal is tarah ke honge, define kare, identify kare, label kare, कॉम्प्रीहेंशन में होगा डिस्क्राइब करें, डिस्कस करें, एक्सप्लेन करें, एप्लीकेशन में होगा अप्लाई करें, डेमोंस्ट्रेट एंड सो ऑन सो फोर्थ, एवेल्यूएशन में होगा कि असेस करें, कंक्लूड करें, इंटरप्रेट करें, जस्टिफाई करें एंड सो ऑन सो फोर्थ. तो ये आपकी एक तरह से दिस इज सॉर्ट ऑफ एन एड एंड दिस इज सॉर्ट ऑफ गिविंग यू एन लेट्स से अ हिंट इन विद रिगार्ड्स टू द डायरेक्शन ऑफ योर एवेल्यूएशन. साइकोमोटर अफेक्टिव डोमेन में भी और साइकोमोटर डोमेन के अंदर भी ये तमाम चीज़ें हैं. आई होप के आई एम नॉट लूजिंग एनीबडी एट दिस. तो ब्लूम्स टैक्सोनॉमी जो है वो हमें स्पेसिफिसिटी देती है और कॉम्प्लेक्सिटी देती है, जिससे हम आपने जिसका जिक्र किया था हमारे और आपने भी जिक्र किया कि लर्निंग आउटकम्स हमारे पास आ, क्योंकि हमारे प्रोग्राम लर्निंग आउटकम है और कोर्स की लर्निंग आउटकम. नाउ आई जस्ट वांट यू टू इंटरनलाइज दिस फ्रेज एक्चुअली वंस अगेन. मैं इसको पिछली बार बार कह रहा हूँ क्योंकि ये इस तरह की चीज़ है कि आपको बार बार मल्टीपल आइट्रेशन जो है वो एक आपको कहते हैं कि it becomes part of the way you are evaluating and teaching students. Okay, we should have a very clear understanding ki hamara jo student pass out ho raha hai to wo skills aati hongi and that would be the outcome. Theek hai, be it in the class, hame jo cheez affect karti hai as teachers is the class learning outcome, and then obviously we'll see ki how it is connected to the program learning outcome, because what is happening in individual classes is going to contribute to the whole program. ठीक है, लेकिन हमारे बिल्कुल जहन में क्लैरिटी होनी चाहिए कि जी द स्टूडेंट विल लीव दिस क्लास विद दिस कॉम्पिटेंसी. लाइक आई होप द लर्निंग आउटकम ऑफ दिस सेशन वुड बी दैट वी हैव एन अप्रिसिएशन ऑफ वाई वी ऑल ऑफ यू वुड हैव एन अप्रिसिएशन ऑफ वाई वी नीड टू हैव समथिंग अदर देन आर ट्रेडिशनल एवेल्यूएशन एंड वाई इट इज इम्पॉर्टेंट एंड सेकेंडली हाउ वी विल एक्चुअली execute this thing in our course of studies. ठीक है, तो इसकी जो है वो हम एप्लीकेशन देखेंगे और उस एप्लीकेशन के अंदर हम देखेंगे कि OPLO एंड CLO को किस तरह से क्वान्टिफाइबली मेजर कर सकते हैं. तो ये हमारा थर्ड पार्ट है और इसमें हम लोग अप्लाइड OBE देखेंगे.
a bit of background. सवाल ये है कि लर्निंग आउटकम्स आ कहाँ से रही, वेयर आर दीज आउटकम्स कमिंग फ्रॉम, हु इज डिफाइनिंग दीज आउटकम्स, मार्केट इंडस्ट्री है और भी बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। बहरहाल इसमें हमारे तीन टर्म्स हैं, बल्कि देख लें हमारी जो लर्निंग एंड आउटकम है वो विजन से और मिशन से आ रही है। पहले तो आई होप कि यू आर क्लियर ऑन व्हाट विजन इज एंड मिशन इज। वेरी सक्सेसिवली आई वुड से कि विजन इज लाइक योर लॉन्ग टर्म एक्सपेक्टेशन और गोल फॉर वट एवर ऑर्गेनाइजेशन, that can be an academic organization or any other. A vision is typically defined as something which is your long-term goal. And a mission is going to be something which is more immediate, more intimate, it's more hands-on and practical. So, aapki jo vision hai aur aapki jo mission hai, that is going to inform and dictate what you want from this thing. Misal ke taur pe, a vision can be, potentially, possibly, ek idara banaye, and the vision may be, yeah, I want to make money and that could be a vision. Okay? But then again, you can have a vision that we want to produce world-class engineers or we want to produce world-class researchers or even research output. So all of these things could be a vision and then the mission is going to be more hands-on. And in mission se aur vision se hamare paas CEOs aate hain jo ki hamare program educational objectives hain. And they are describing what we expect after a few years. ग्रेजुएशन प्रोग्राम लर्निंग आउटकम्स हैं कि जब स्टूडेंट ग्रेजुएट करता है तो वो कौन सी स्किल सेट्स हैं जो उसको आनी चाहिए एट द टाइम ऑफ ग्रेजुएशन। और CLO जिस तरह आप सब जानते हैं जो हमें अफेक्ट करेगी कि हर क्लास के यानी कि जब सेमेस्टर एंड होगा उस सब्जेक्ट के कोर्स के अंदर स्टूडेंट क्या गेन करेगा। इसको मेरे ख्याल ये थोड़ी सी छोटी सी ग्राफिक्स है। आपने जो सवाल किया था कि मार्केट से आती है, खाली मार्केट से भी नहीं आती, सर्विस से भी आती है, आपके स्टेक होल्डर्स में तो मार्केट आ जाती है, लेकिन एडवाइजरी कमिटीज़ भी हमें बताती हैं, हमें गवर्नमेंट से भी पता लगता है कि हमारी विजन, हमारा जैसे सरकारी अदारा है, उसके अलावा ऑब्वियसली इंडस्ट्री के साथ हमारी लायज़ॉन है, वहाँ से ही पता लगती है। तो विजन से हमारे मिशन आता है, फिर PEOs हैं, PLOs हैं और CLOs हैं। और ये पत्थर पर लकीर नहीं होती, हमारे पास PQI साइकिल होता है CLO का शॉर्ट टर्म एंड टिपिकली इट्स ऑन अ ईयरली बेसिस। हम लोग समर जैसे टर्म आ रही है तो हम इसको रिवाइज कर सकते हैं। अमूमी तौर पे दिस इज गोइंग टू बी रिवाइज बेस्ड ऑन योर फीडबैक। अगर आप कोई कोर्स पढ़ा रहे हैं एंड यू थिंक जी देर नॉट द CLOs डोंट मेक एनी सेंस और दे हैव टू बी चेंज एंड वॉट एवर, तो दिस इज समथिंग जहाँ पे हम सबकी से है एज टीचर्स एंड वी कैन एक्चुअली फिल दैट इन्फॉर्मेशन इन एंड वी कैन मेक श्योर एंड अफेक्ट अ चेंज ऑन अ ईयरली बेसिस। अगर हम देखते हैं तो PEOs एंड CLOs, PLOs एंड PEOs की जो रिविजन साइकिल है दैट्स मच मोर एक्सटेंडेड। PLOs का टिपिकली प्रोजेक्टेड है 3 to 4 ईयर्स एंड इट्स बेसिकली समथिंग विच इज बियॉन्ड आर फेयर। लेकिन बहरहाल हमारे जो अगर आप गौर करें कि जो CLOs हैं दे आर डिफाइंड बाय द PLOs विच आर डिफाइंड बाय द PEOs विच शुड मैप टू और कंप्लाई विद द विजन एंड मिशन ऑफ द इंस्टीट्यूट। इन दिस केस it's just not only COMSATS but also the Department of Electrical and Computer Engineering. So PEOs jo hain wo kya hain, they have to be in line with the program mission, theek hai, aur iski jo attainment hoti hai ye thoda sa hamare purview se bahar hai, lekin hum log thoda sa PLOs ki taraf jate hain. PLOs kya kehte hain ki jaise maine bataya agar aapki koi degree hai BBA ki BSc ki wagaira wagaira to hamare paas ek set of PLOs given hai. और हमारे भी तमाम प्रोग्राम्स के PLOs डिफाइंड है और हम चाहते हैं कि वो तमाम की तमाम स्किल सेट स्टूडेंट्स के पास हों। तो PLOs को जो है वो कंसाइज होना चाहिए एंड दे शुड इन क्लियर टर्म्स डिफाइन द स्किल सेट्स कॉम्पिटेंसीज द नॉलेज द स्टूडेंट्स विल हैव एट द एंड ऑफ ग्रेजुएशन। और PLOs में भी हमारी फीडबैक हम लोग लेते हैं। अगर आप गौर करें कि इसमें स्टैंडर्ड्स बॉडीज भी शामिल होती हैं, ट्रेडिशन बॉडीज भी शामिल होती हैं, पोटेंशियल स्टूडेंट से भी हमारी फीडबैक मिलती है और हम लोग कई प्रोग्राम्स को थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, चेंज करते हैं मार्केट डिमांड की तहत, ठीक है। हमारे MS के प्रोग्राम्स हैं जो हमने थोड़े बहुत चेंज किए हैं इस तरह से। तो ट्रेडिशन बॉडीज में जो हैं हायर एजुकेशन कमीशन है या स्टैंडर्ड्स बॉडी में PEC है, PMDC वगैरह वगैरह की होगी मेरे ख्याल PMDC। तो ठीक है, तो प्रोग्राम लर्निंग आउटकम्स जो आ रही हैं हमारे पास उससे हमारे पास CLOs आएंगी और CLOs जो हैं वो मूवी तौर पे अगर आप पहली दफ़ा पढ़ा रहे हैं कोई सब्जेक्ट इंजीनियरिंग के अंदर आपके पास एक CDF होगी और उसके अंदर वो CLO होगी
that that's, like I said, is something that is going to be your choice. Aap subject expert hain aur aap kya kar sakte hain ki us cheez ko, you have a say in it as a faculty member, aur aap kya kar sakte with your experience, give that feedback. Aapko ek form diya jata hai at the end of the semester, you can actually sort of affect a change. Thodi si cheezein jo aapke zehen mein honi chahiye agar aap CLO change karna chahte hain, ki har CLO jo hai usko kisi PLO pe map karna chahiye. So you cannot have a CLO that does not belong to a PLO. And a CLO should map only to one PLO. Aisa nahi ho sakta aap kahenge main course learning outcome main ye kaam karana cha raha hu jo ki teen PLOs ko satisfy kar raha hai. Ye nahi karna. Lekin what you can have is you can have multiple CLOs that are satisfying one PLO. Theek hai? Aur aap dekhenge ki it's not very simple because hamare paas PLOs ki tadad 12-13 hai and har PLO jo hai it can have many meanings and many manifestations and many connotations, right? So you can have divided into different CLOs aur wo ho sakta hai har angle se aap us PLO ko satisfy kar rahe hain. Abhi hum uski example bhi dekhenge. A course should be described comprehensively by a set of well formulated CLOs. Now again main thoda sa rukunga iske upar ke jab bhi aap bola hamara at least ye vision hai electrical engineering department mein ke hum as teachers जब भी कोर्स के बारे में सोचें, और मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, आई रियलाइज इट बट आई होप टू इनग्रेन दिस थिंग, तो हम लोग कभी भी वी शुड नॉट थिंक इन टर्म्स ऑफ चैप्टर्स और कोर्स कंटेंट. दैट इज नॉट समथिंग वी शुड थिंक इन टर्म्स ऑफ. वी शुड ऑलवेज द फर्स्ट पॉइंट ऑफ एंट्री फॉर अस शुड ऑलवेज बी दी सीएलओ. अगर मैं कहूँ ना मैं ये कोर्स पढ़ा रहा हूँ, तो मेरे जहन में इसके 5-6 जो CLOs हैं वो मेरे जहन में होने चाहिए, और वो जो CLO है दैट शुड बी माई स्टार्टिंग पॉइंट. उसकी बुनियाद पर I should choose a book, I should choose, and maybe I may meet all the CLOs by one chapter, or maybe I need 20 chapters for it. Main chapters ka kyun jod raha hu aur bar bar iska zikr kyun kar raha hu, kyunki hamari yahan is tarah ki ek tendency pai jati hai ki hum log usko invariably is term mein visualize karte hain. Agar aap koi course ka naam lete hain, aapke zehen mein hota hai ye karana hai, chapter 6 tak karana hai, agar bachche acche hue to shayad 7th chapter ke beech thoda sa karwa lenge. I hope ke you would agree, कुछ इस तरह से thought process होती है. तो आपका starting point वहाँ पे नहीं होना चाहिए. And this is critical because we are at the start of the semester almost. We've missed it by a bit. तो आप क्या, you should like really spend some time on this thing before we move on. जी, sorry. देखिए CDF एक document है जो कि course को describe कर रही है और उसमें वो multiple चीजें describe कर रही है. तो अब ये वो कुछ आपका चिकन एंड एग वाला क्वेश्चन है कि पहले आई एम श्योर कि CDFs बनी थी, बट द CDFs हैव, क्योंकि जब हमारे पास OBE भी नहीं होता था सिस्टम, जब भी हमारी CDFs होती थी जो कि कोर्स को डिस्क्राइब करती थी, बट दे वुड डिस्क्राइब द कोर्स स्ट्रिक्टली इन टर्म्स ऑफ टॉपिक्स एंड कि वो स्प्रेड किस तरह होगा, कितने लेक्चर्स होंगे और हर लेक्चर में क्या पढ़ाया जाएगा. ऑब्वियसली जब हमने OBE आया हमारे पास, तो उसके बाद हमने CDF के अंदर जो है वो इसको इनकॉर्पोरेट किया. तो आई मीन ऑल ऑफ दैट इन्फॉर्मेशन इज देयर CDF के अंदर. आज की तारीख में भी ये इन्फॉर्मेशन मौजूद है कि आप कौन सी किताब पढ़ाएंगे, कुछ एक होती है इस चीज की भी कि कौन से चैप्टर्स पढ़ाएंगे. ठीक है, 100%. तो अब वो जिस तरह से वक्त गुजरता जा रहा है, एंड दिस इज एन आइटरेटिव प्रोसेस. आई कैन टॉक अबाउट अ कोर्स आई एम डूइंग मायसेल्फ, एक कोर्स जिसका मैं CDF का ऑथर में खुद हूं, और जो हमने आज से 3 साल पहले CLOs उसकी डिफाइन की थी, तो नाउ वी आर इन द प्रोसेस ऑफ रिवाइजिंग देम बिकॉज नाउ वी हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग के जी दोज आर नॉट वेरी गुड CLOs. और उस वक्त हमारी अप्रोच यही थी, जबकि वी डिडंट हैव अ वेरी डीप ग्रास्प ओवर OBE, द नेचुरल टेंडेंसी वॉज कि आप चैप्टर्स को सामने रख के, एंड अब हमने CLO लिखना है तो हमने CLOs की फ्रेजिंग ऐसी की है जो कि चैप्टर्स को मैच कर, बट नाउ and I'll walk you through that example as well. Now what we're doing is ke it's not now based on chapters, it's the revision which is going to come out pass through this summer. Usme ye hoga ke wo it's going to be defined in terms of outcomes, aur jo chapters hain wo aap dekhenge ki wo outcomes hain wo chapter ke upar distributed hain. It's not like ke ek low level CLO hai wo low level chapter ke sath map hui hui hai aur high level CLO hai wo, okay, it's spread all over. And I'll talk about it in a minute. So I hope that answers your question for this point.
अगेन वंस अगेन हम लोग ये कहते हैं कि जी जो भी आप टेस्ट कर रहे हैं वो ऑब्जर्वेबल भी हो और मेजरेबल भी हो फॉर ऑब्वियस रीजंस. अगर मैं उसको ऑब्जर्व कर सकूंगा और मेजर कर सकूंगा तो मैं ग्रेड कर सकूंगा, ग्रेड कर सकूंगा तो मैं उसको कहीं रिपोर्ट कर सकता हूँ, रिपोर्ट कर सकता हूँ तो उसकी बुनियाद पर आई कैन मेक ए स्टेटमेंट इफ ए स्टूडेंट हैज गेन्ड दिस स्किल विच वॉज ऑब्जर्वेबल एंड मेजरेबल. और क्योंकि हम ब्लूम्स टैक्सोनॉमी को यूज करेंगे एज आर स्टैंडर्ड, it should be measurable and observable inside the cognitive, psychomotor and affective domain. ठीक है, if you, I hope you remember. जब हमने pyramid, sorry, triangles देखे थे, क्या step functions देखे थे, ठीक है ना, तो ये cognitive domain and knowledge, psychomotor, hands-on skills and affective. This is where it came. तो इसमें case study हम देख लेते हैं. Electrical engineering department है. इसका vision जो है वो to be recognized globally as one of the leading departments of engineering education in South Asian region. That's the vision. The mission is to prepare competent electrical engineering graduates conscious of professional, ethical, and social responsibilities for productive engineering careers in industry, academia, and research. So, I mean, I hope that gives you an idea of what combination of a vision and mission is. And these are PEOs, our 4 PEOs. Okay? So I will not go through them, but I mean you don't have to. So but they are on record. Okay, आपने जब अपनी convenience पे file को देखना हो तो आप वो देख सकते हैं. ये PEOs हैं चार. इन चार PEOs की बुनियाद पे हमारे 12 या 13 PLOs हैं. 12 PLOs हैं. और इसमें देखें कि जो हमारे ये PLOs हैं, ये हमारा technical, अगर आप engineering के perspective से बात करें तो ये technical engineering topics, problem analysis, design of solution, इन्वेस्टिगेशन, मॉडर्न टूल यूजेज. ये पांच CLOs, तो PLOs जो हैं वो तो इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स से बहुत क्लोज हैं. लेकिन अगर आप आगे देखें कि मजीद जो हमारे टॉपिक्स हैं, IT के ऊपर इफेक्ट, एनवायरमेंट, सस्टेनेबिलिटी, एथिक्स, टीम वर्क, कम्युनिकेशन, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, लाइफ लर्निंग, लाइफ लॉन्ग लर्निंग, और नन ऑफ दीज थिंग्स, अगर मैं बात करूँ एज इंजीनियर, इवन दो वी आर रिक्वायर्ड टू सेटिस्फाई दीज PLOs, बट इंजीनियरिंग एजुकेशन के अंदर ट्रेडिशनली हम कभी भी इनको टेस्ट नहीं करते. हमारे पास कोई भी तरीका नहीं है, कोई भी पैमाना नहीं है जिससे हम कह सकें कि इनमें से कोई भी चीज़ स्टूडेंट ने गेन की है. एटलीस्ट नहीं करते थे टिल द पॉइंट जब तक हमने OBE को सही तरह से इंटीग्रेट करना नहीं शुरू किया, एंड दैट हैज़ टेकन मल्टीपल इटरेशन. ये पर्टिकुलर PLO हमारे पास आई है पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से. सो दिस इज समथिंग विच वी डोंट हैव एनी चॉइस ऑन, वी डोंट हैव एनी परव्यू ऑन दिस. पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल जो है उसने हमें ये PLOs की सेट दिया, और जितनी भी इंजीनियरिंग प्रोग्राम्स हैं पाकिस्तान में जो PEC accredited हैं, दे आर फॉलोइंग दीज PLOs. नाउ PLOs जो हैं वो हमारे जो हैं वो, जैसे मैंने कहा कि ये हमारा प्लेग्राउंड होगा एज टीचर्स, ठीक है. लेकिन PLOs को समझना ज़रूरी इसलिए क्योंकि जब हम CLOs की बात करेंगे तो हमने कहा था कि CLO मैप कर रहा है किसी PLO के साथ. आपको PLO का पता होना चाहिए कि वो किस, आपकी जो CLO है वो किस PLO से मैप कर रही है, एंड व्हाट इट इज रिक्वायरिंग ऑफ यू. अभी आपने CDF की, जैसे मैडम ने बात की, अक्सर लोग जो है जब CDF पढ़ते हैं तो उसमें वो CLOs का एक सेक्शन है जिसके अंदर मुख्तलिफ CLOs लिस्टेड होते हैं, तो वो अक्सर लोग उसको सही तरह से इंटरप्रेट नहीं कर पाते, या देयर इज अ बिट ऑफ कंफ्यूजन इन इंटरप्रेटिंग व्हाट दिस इंफॉर्मेशन इज. तो मैं आपको थोड़ा सा इसको आपके लिए हेल्प के लिए कर देता हूँ कि ये हमारा, बाय द वे दिस इज नॉट फ्रॉम PEC, दिस इज विद इन आवर डिपार्टमेंट दिस फॉर्मेट, विच इज एक किसी भी CLO स्टेटमेंट के प्लस CLO के ये कुछ हिस्से हैं. एक तो वो स्टेटमेंट है जिसमें हमें पता लग रहा है कि हम क्या चीज़ चाह रहे हैं स्टूडेंट. फिर डोमेन बताई हुई है. डोमेन का मतलब है कि ये कॉग्निटिव डोमेन है, अफेक्टिव डोमेन है, साइकोमोटर डोमेन है. फिर कम्प्लेक्सिटी है, अगर ये कॉग्निटिव डोमेन है तो किस लेवल ऑफ कम्प्लेक्सिटी पे मैप करेगा. और उसके बाद ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ये जो मजमुआ है ये किस PLO से मैप कर रहा है, एंड दैट शुड मेक सेंस बिकॉज हमारे, वी आर इन द प्रोसेस ऑफ रिफाइनिंग आवर डॉक्यूमेंट्स. लेकिन कई हमारे लेगेसी डॉक्यूमेंट्स हैं जिनके अंदर जो PLOs की मैपिंग है CLOs के साथ, इट डजंट मेक एनी सेंस. आप भी फर्ज करें कल को कहते हैं कि जी मैं समझता हूँ कि ये डॉक्यूमेंट इज टोटली रबिश, आई वॉन्ट टू री राइट ऑल द CLOs. यू हैव टू मेक श्योर दैट इट इज मैपिंग, जो मैंने बताया था कि PLOs के साथ मैप कर रही हो, एंड मैपिंग शुड मेक सेंस. तो अमूमन इस तरह की स्टेटमेंट आपने देखी होगी CDF के अंदर,
ये जो कंपोनेंट पार्ट्स हैं स्टेटमेंट डोमेन कम्प्लेक्सिटी और पीएलओ, ये आप देख लें कि कौन कौन से, ये पहला हिस्सा जो है ये इसका नंबर है, ये इसकी स्टेटमेंट है, ये डोमेन है, और ये अगर आप गौर करें जो सी है ये इसकी बता रहा है कि कॉग्निटिव डोमेन में है, टू जो है ये बता रहा है कि ये सेकेंड लेवल ऑफ कम्प्लेक्सिटी है, और ये मैप कर रहा है पीएलओ वन के साथ। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, मैं पहले भी एक दफ़ा बात कर चुका हूँ कि अक्सर हमारे फैकल्टी मेंबर्स हैं, स्पेशली जो हमारे लाइट फैकल्टी मेंबर्स हैं, वो अक्सर टी एल ओ में और टी टू पी एल दे कंफ्यूज दीज टू थिंग्स बाय वर्च्यू ऑफ द फैक्ट ऑफ लेटर सी बीइंग यूज्ड। एंड दिस इज अ केस दैट वी ऑब्जर्व विद मैनी फैकल्टी मेंबर्स इन इंजीनियरिंग एज वेल, इट्स नॉट समथिंग दैट हैज टू डू विद यू नो व्हिच व्हाट डिपार्टमेंट यू बिलोंग टू। हमारा भी ये है कि कुछ अर्सा गुजर चुका है साइकिल में, हमारे कई फैकल्टी मेंबर्स जो हैं वो दे कुडंट रियली सॉर्ट ऑफ डिफरेंशिएट बिटवीन दीज टू थिंग्स। ठीक है, तो दिस कैन बी अ कॉग्निटिव डोमेन CLO, दिस कैन बी एन अफेक्टिव डोमेन CLO व्हिच इज गोइंग टू बी इंडिकेटेड बाय एन ए और अ साइकोमोटर डोमेन CLO। हमारा अमूमी तौर पर हमारा जो CLOs होंगी वो प्रोग्रेसिव लेवल ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ जा रही होंगी, इट्स नॉट नेसेसरी। सो यू कैन हैव अ CLO वन फॉर एग्जाम्पल which is of a higher level of complexity and a CLO2 which is of a lower level of complexity. So that's not a hard and fast rule. I'm just saying that typically jiski organization hai wo is tarah se hogi. Theek, I hope I'm not going too fast because this is not the first theek hai, I hope everybody is with me. Nobody is sleeping, so that means I am not too boring. Theek hai ji. So each CLO should describe, now statement mein hum dekhenge ki humne ye jaise maine bataya na hamari kai documents thi jinme revisions ho rahi hai. CLO की स्टेटमेंट जो है टू डिस्क्राइब व्हाट वी वांट द स्टूडेंट्स टू नो एंड व्हाट वी वांट द स्टूडेंट्स बी एबल टू डू, तो वो कभी भी इस टर्म्स में, और ये मैं तीसरी बार रिपीट कर रहा हूँ, इस टर्म्स में नहीं होनी चाहिए कि मैं ये कर दूंगा, मैं ये लैब कराऊंगा, मैं ये चैप्टर पढ़ाऊंगा, मैं ये एक्सरसाइज स्टूडेंट्स को कराऊंगा बाहर जाके, मैं प्रेजेंटेशन करवाऊंगा, ये नहीं होनी चाहिए। It should be student centric. The students will be able to perform in a team. They will have an opportunity to demonstrate their leadership in that team. They will have an opportunity to demonstrate their ability to analyze this problem. Yes, isko again main bar bar emphasize isliye kar raha hu kyunki hum log abhi semester, ideally we should have done it before the start of the semester, lekin abhi bhi thoda early hai ki aage se from this point onwards our evaluations should be in those terms. What we want the students to gain, and lastly but not least, how we want our students to behave. So this is also something we want to incorporate in our studies, and this is a bit tricky because we want it to be quantifiable and measurable. Sometimes, you know, measures of behavior and you know ethics and morality, maybe you guys are better judge of that than engineers. लेकिन ये भी हमें करना होता है। तो एक इफेक्टिव CLO स्टेटमेंट जो है वो 3 से 5 स्टेटमेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और में यानी कि एक ओवरव्यू होना चाहिए ऑफ द टाइप ऑफ नॉलेज यू वांट टू पास ऑन, एंड इट शुड बी लाइक आई सेड स्टूडेंट सेंट्रिक नॉट फैकल्टी सेंट्रिक। तो एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इट शुड रिफ्लेक्ट द इंस्टीट्यूशनल एंड डिपार्टमेंटल मिशंस। ये अगेन दिस कम्स डाउन टू इट्स मैपिंग टू अ PLO. And like I said, because we don't have any say on the PEO or the vision or the mission, right? What we have is the PLO. So, हमने क्या काम करना है कि CLO हमारा जो है वो map कर रहा हो PLO के साथ, और जिस तरह मैं बार बार repeat कर रहा हूँ कि आपका outlook student centric होना चाहिए। इसमें कुछ एक fallacy है जिसका मैंने अभी जिक्र किया है during talk, लेकिन मैं दोबारा कर लेता हूँ कि अक्सर, और ये मैं खुद आई वुड से कि मैं ये नहीं कहूँगा लोग करते हैं, मैं खुद कहूँगा कि इन यू नो 3 years ago 4 years ago वी डिड द सेम थिंग, बंच ऑफ अस सिटिंग टुगेदर, कि हमने क्या किया कि हमने CLO ऐसी बनाई कि आपको आदत है एक सब्जेक्ट पढ़ाने की, तो CLO हमने इस तरह डिज़ाइन की कि जी वो मैप कर रही हो चैप्टर्स के साथ, विच इज़ टोटली अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ OBE बाय द वे। तो दुनिया में आपके सामने एडमिट कर रहा हूँ, वाई, बिकॉज वी शुड एक्चुअली, मतलब आई वुड लाइक टू इनवाइट ऑल ऑफ यू एंड माई सेल्फ इवन, मैं नहीं कहता कि आई रीच द परफेक्शन इन दिस एरिया, सो इट्स एन इनविटेशन टू ऑल ऑफ अस
to, you know, for retrospection and to look, introspection rather, and to look into our practices. कि हम कहीं ये काम तो नहीं कर रहे. तो अब हम जब देखते हैं तो हम कहते हैं कि ये बड़ी अजीब सी डॉक्यूमेंट. It should have been based on what, you know, what we've been talking about, outcomes for the students. तो ये एक misleading approach है कि आप low level CLOs, low level chapters, high level. और ये बड़ा आसान है, हम इतने मशरे से तजर्बा कर रहे हैं कि हम उसकी phrasing CLO की ऐसी कर सकते हैं जो कि chapter के out, you know, सिर्फ map कर रही हो. तो अब ये एक example है और इसमें और भी examples हैं कि अभी देखेंगे डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग है, इसके अंदर सी एल ओ वन है जो कि चैप्टर टू एंड फोर के साथ मैप कर रही है, सी एल ओ टू है जो कि चैप्टर थ्री एंड फाइव के साथ मैप कर रही है. और इस तरह से है, मैं अपने कोर्स का मेरे पास फाइनल वर्जन नहीं पढ़ा हुआ लेकिन वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन आई कैन टेल यू व्हाट इट इज द कोर्स आई एम लाइक इन द प्रोसेस ऑफ रिवाइजिंग. उसके अंदर सी एल ओ वन जो है वो हर चैप्टर में है, और सी एल ओ टू भी हर चैप्टर में, और सी एल ओ थ्री भी हर चैप्टर में. तो उसकी शक्ल ऐसी है कि जी चैप्टर टू में सी एल ओ वन, सी एल ओ टू, सी एल ओ थ्री है. किस तरह से? क्योंकि चैप्टर वन के अंदर भी ऐसी चीजें हैं जो कि नॉलेज से ताल्लुक रखती हैं, ऐसी चीजें भी हैं जो कि, और क्या है, बेसिक लेवल ऑफ नॉलेज, बेसिक अंडरस्टैंडिंग, डेफिनेशंस, यू अंडरस्टैंड दिस. बट देन देयर आर अदर थिंग्स इन दैट सेम चैप्टर व्हिच आर रिक्वायरिंग द स्टूडेंट्स टू हैव कॉम्पिटेंसी इन एनालिसिस but in that topic, and then we want the students to move on to synthesis still within that topic, still within that chapter. So the way we are now fixing that document right now, ki hamari jo clo hai wo pehle uski outlook kya thi, ki clo 1 jo thi wo pehle do chapters, teen chapters ke sath jud gayi, clo 2 agle teen chapters ke sath jud gayi, clo 3 agle teen chapters ke sath. ab uski jo outlook hai wo is tarah ki hai ki ji chapter 1 ke andar clo 1, clo 2, clo 3 hai, chapter 2 mein clo 1, clo 2, clo 3 and so on and so forth. I hope you get the idea what's going on. So it is quite possible that ek chapter ke andar main 3-4 levels of cognition ko, ya 2 levels of cognition, 1 level of psychomotor activities, ya 1 level of cognition, 1 level of psychomotor, 1 level of affective capabilities ya attributes main check kar raha hu within a chapter. So I mean, I hope that this is the takeaway and we understand this. So this is the goal, and the goal is that every form of academic assessment, and this is again something which affects us, every academic assessment, quizzes, assignments, exams and oral exams will contribute to the CLOs that have or will be defined for the course. What it means is, ye hame kis tarah se affect karti hai as a teacher, ki jab main koi quiz bana raha hu, jab main koi assignment bana raha hu, jab main koi final exam, sessional exam, koi bhi exam bana raha hu, तो मेरा हर सवाल मेरे जहन में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि ये किस सीएलओ को टेस्ट कर रहा है. और अगर मेरी अंडरस्टैंडिंग होगी कि मैं ये लर्निंग आउटकम चाह रहा हूँ, तो मेरा और ये मैंने कब करना है, शुरू में, एट द वेरी बिगिनिंग ऑफ द सेमेस्टर, मुझे पता होगा कि मैंने इस तरह से पूछना है. और कॉन्सिक्वेंटली, क्योंकि मैंने इस तरह के सवाल पूछने हैं, मेरा जो टीचिंग एक्सपीरियंस होगा वो उसके साथ इनसिंक होना चाहिए. मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि मैं, मेरी एक्सपेक्टेशन ये हो कि स्टूडेंट्स जो हैं उनसे मेरी एक्सपेक्टेशन ये होगी, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा पुराने स्टाइल से, पढ़ाऊंगा मैं जिस तरह से मैं पहले पढ़ा रहा था. तो मुझे अब अपने पढ़ाने को भी मॉडिफाई करना पड़ेगा, और ना सिर्फ ये पढ़ाने को मॉडिफाई करना पड़ेगा बल्कि उसके बाद मुझे मेक श्योर करना पड़ेगा कि मैं हर सवाल, एनी थिंग दैट इज कंट्रीब्यूटिंग टू द असेसमेंट ऑफ द स्टूडेंट शुड बी क्वान्टिफाइड इन टर्म्स ऑफ वॉट डोमेन इट इज टेस्टिंग एंड द लेवल ऑफ द डोमेन. Not only that, हमें देखेंगे कि हमें उसको कॉम्प्लेक्सिटी और डोमेन बतानी होगी, और हमने उसके अलावा बताना, जस्टिफाई भी करना पड़ेगा. मैं थोड़ा सा तेज करता हूँ, आई एम सीइंग अ फ्यू यॉर्निंग फेसेस, आई डू अपोलोजाइज वंस अगेन इफ आई एम अ बिट मोनोटोन. पर हमारा जो कम्प्लीट साइकिल क्या है कि इंस्टीट्यूट स्कोर करना चाहते हैं कि सी एल ओज अचीव हों. अगर तमाम सी एल ओज अचीव होंगे तो पी एल ओज अचीव होंगे, और कॉन्सिक्वेंटली प्रोग्राम मिशन अकॉम्प्लिश होगा. मैं इसमें एक कॉमेंट ऐड करूंगा कि अभी तक एट कॉमसेट्स वी आर नॉट स्टॉपिंग स्टूडेंट्स फ्रॉम ग्रेजुएटिंग बेस्ड इफ ऑन फेलियर्स इन पीएलओस, बट आई कैन टेल यू विदाउट अ फैक्ट, सो विदाउट अ डाउट रादर, कि हमारा, दैट्स आवर मिशन. और कुछ यूनिवर्सिटीज हैं जिन्होंने ऑलरेडी ये चीज़ कर ली है,
कई यूनिवर्सिटीज जो इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज हैं, अगर कोई स्टूडेंट पीएलओ फेल कर दे और कोर्स पास कर चुका हो, एंड इट इज क्वाइट पॉसिबल कि आपने कोर्स पास किया और पीएलओ फेल किया, इट फोर्स द स्टूडेंट टू टेक दैट सब्जेक्ट अगेन, वरना वो कहते हैं हम आपको डिग्री नहीं देंगे। ये ऑलरेडी पाकिस्तान में दो तीन यूनिवर्सिटियां कर रही हैं, यूईटी यूटीज में स्टार्ट हो गया, दो में, दो यूटीज में। हाउ इज इट पॉसिबल? एग्जाम्पल से समझाता हूँ, मैं बताता हूँ आपको एग्जाम्पल, मैं बताता हूँ। ठीक है, आपकी हमने कहा ना कि चार सीएलओज हैं और हो सकता है चार पीएलओज हैं। अब एक पीएलओ ये है कि अगर मैं प्रोग्रामिंग की एग्जाम्पल दूँ, लेट्स से, तो प्रोग्रामिंग एक लैंग्वेज होती है सी, हम कहते हैं कि सी का सिंटेक्स उसको आता हो, दैट इज गोइंग टू बी नॉलेज। उसके बाद हम कहते हैं कि अगर उसको कोई प्रॉब्लम दी जाए वो बता सकता है कि वो किस किस्म के फंक्शन इस्तेमाल करेगा, लेट्स से, ठीक है, दैट इज गोइंग टू फॉलो इन अनदर डोमेन। एंड देन मे बी वी देयर इज अनदर आउटकम जो ये हो कि जब उसको एक रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम दिया जाए तो वो इंडिपेंडेंटली वो सोल्यूशन बना सकते हैं। अब ये एक बड़ी क्लासिक सिनेरियो है जिसके अंदर अमूमी तौर पे काफ़ी सारे बच्चे जो है ना वो आखिरी वाला पीएलओ अचीव नहीं कर पाते। अब पास और फेल का क्राइटेरिया क्या है? पास और फेल का क्राइटेरिया ये है यार, हमारा भी 40% है मेरा ख्याल है, पीएलओस की बात करूँ, लेकिन पासिंग फेलिंग 50% पे है। इसका मतलब ये है कि अगर मैं तीन सीएलओस पे टेस्ट कर रहा हूँ स्टूडेंट को, एंड लेट्स से कि दे आर इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड 33.33%, तो द स्टूडेंट पोटेंशियली कैन गेट 60-70% मार्क्स, स्टिल पास द कोर्स, बट विदाउट हैविंग अचीव्ड ए पीएलओ। अब ये कई दफ़ा स्टूडेंट की गलती भी हो सकती है और कई दफ़ा टीचर की गलती भी होती है। और क्यों टीचर की गलती होती है? क्योंकि कई दफ़ा टीचर्स क्या करते हैं कि वो सीएलओ पीएलओ का या वो पढ़ाने में ध्यान नहीं देते या वो असेसमेंट में ध्यान नहीं देते, और जब वो सेमेस्टर ख़त्म होने वाला होता है तो उनको अचानक ख्याल आता है कि यार हमारा तो ये वाला सीएलओ कवर ही नहीं हुआ, एंड दैट सीएलओ इज मैप टू वन पीएलओ। और ये भी केसेस देखे गए हैं, वी आर वर्किंग ऑन इट, कि वो क्या करते हैं कि पूरा सेमेस्टर गुजर गया एंड देन ऑल ऑफ अ सडन दिस एक्सरसाइज स्टार्ट्स, यू हैव टू डॉक्यूमेंट प्रिपेयर योर कोर्स फोल्डर एंड सो एंड सो फोर्थ, एंड देन दे रियलाइज कि ये हमारा पीएलओ मीट नहीं कर रहा। उन्होंने क्या किया, एक सवाल दे दिया या दो सवाल दे दिए उस पीएलओ के फाइनल में, बच्चे ने सारे एवेल्यूशन बस फाइन, फाइनल में उसने वो दो सवाल नहीं किए। दिस इज गोइंग टू बी अ प्रॉब्लम, लेकिन ये तो एक कॉन्टेक्स्ट है, मैल प्रैक्टिस या इनकॉम्पिटेंस, बट इट इज क्वाइट पॉसिबल कि ए स्टूडेंट जेन्युइनली फेल्स अ पीएलओ। व्हाई? बिकॉज सम स्टूडेंट्स वुड हैव सर्टेन कॉम्पिटेंसीज, लाइक इन माई एक्सपीरियंस कई बच्चे ऐसे हैं जो कि हैंड्स ऑन में दे आर वेरी वेरी गुड, दे आर एक्सेप्शनली गुड इन हैंड्स ऑन थिंग्स, एंड दे आर स्कोरिंग ऑफ द चार्ट्स इन दोज जॉब्स, लेकिन जहाँ पे उनको जबानी याद करना है या कोई रटा लगाना है या मतलब रिक्वायर करता है फॉर सम रीजन, देन दे आर जस्ट दे डोंट परफॉर्म। नाउ द पॉइंट इज कि वी हैव टू, तो ये सारी चीज़ें इन प्ले आती हैं, एंड ऑब्वियसली इफ आई वॉन्ट, तो the टारगेट शुड नॉट बी कि मेरे स्टूडेंट पास हों। अगेन इसमें भी एक काउंटर प्रोडक्टिव क्या होता है रिएक्शन टीचर्स का, वो ये होते हैं कि मैंने स्टूडेंट्स पास करने या सारे पीएलओ पास करने या मेरी पीएलओ अटेनमेंट अच्छी आनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। होना ये चाहिए कि एंड दैट शुड लीड टू गुड एकेडमिशियंस टू रिवाइज द वे दे आर टीचिंग द कोर्स, कि अगर एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट एक खास किस्म के एट्रीब्यूट में स्ट्रगल कर रहे हैं तो हम उनका लेवल किस तरह रेस करें, किया जा सकता है। बट आई होप दैट आंसर्स योर क्वेश्चन के व्हाई एंड सिनेरियोस वेयर दैट कैन हैपन। तो बेसिकली तो ये हमारा एक टॉपिक था विच वॉज एन ओवरव्यू ऑफ, इट वॉज नॉट वेरी हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल बट इट वॉज एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ द टॉपिक इज। आगे जो हम डिस्कशन करेंगे इट्स अ शॉर्ट सेक्शन विच इज गोइंग टू टॉक अबाउट हाउ कोर्स फोल्डर्स आर गोइंग टू बी प्रिपेयर्ड और रादर आर एक्सपेक्टेशन ऑफ देम फ्रॉम यू। तो इससे पहले कि मैं उस पर आगे मूव करूँ, इफ यू हैव एनी अदर क्वेश्चंस। जी सर, जी सर, ठीक सर, इसमें सर का नाम अच्छा अली साहब, जही साहब, बल्कि इसमें आपने दो बातें की, एक तो आपने कहा कि ह्यूमैनिटीज या सोशल साइंसेस के साथ कैसा करेगा। आई थिंक द प्रॉब्लम इज नॉट स्ट्रिक्टली स्पीकिंग ह्यूमैनिटीज और सोशल साइंसेस, इट्स द फैक्ट दैट वी आर इन अ हाइब्रिड, यू आर टॉकिंग अबाउट हाइब्रिड कोर्स, सो दैट एज अ, तो मैं पहले तो
आपके एक पार्ट को प्रेस करता हूँ कि इफ़ यू आर टीचिंग कोर्सेज इन सोशल साइंसेज एंड इवन ह्यूमैनिटीज़, तो उसके अंदर भी आप डिफाइन कर सकते हैं कि व्हाट योर आउटकम फॉर द स्टूडेंट वुड बी. यहाँ तक गुड एग्री? सो दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम, राइट? तो द सेकेंड पार्ट इज के हाँ जी, हाइब्रिड कोर्स के अंदर जबकि एक बंदा पढ़ा रहा है, मे बी यू हैव अ पूल ऑफ क्वेश्चंस कमिंग इन, समबडी एल्स इन्वॉल्व इन इंटरेक्टिंग विद द स्टूडेंट्स, ऑब्वियसली दैट्स अ चैलेंज. और इसके अंदर फिर ये आपको देखना पड़ता है कि जैसे अब अगर आप लेक्चर डिलीवर कर रहे हैं, ठीक है, अनफॉर्चुनेटली इट इज़ अ बिट ऑफ अ चैलेंज बिकॉज यू नीड दैट इंटरेक्शन. लेकिन अगर इंटरेक्शन कोई और बंदा कर रहा है एंड यू आर वर्किंग वेरी क्लोजली विद दैट पर्सन, नाउ आई एम थिंकिंग ऑफ माई हेड, लाइक आई वुड हैव टू वर्क वेरी क्लोजली इफ आई एम लाइक रिकॉर्डिंग लेक्चर्स एंड देयर इज समबडी एल्स हु इज इन द क्लास विद द स्टूडेंट. सो द बेस्ट वे फॉरवर्ड शुड बी के आई एम इन वेरी क्लोज लायज़ॉन विद द पर्सन हु इज इन टच विद द स्टूडेंट्स इन द फर्स्ट इंस्टेंस. Because that is going to give me feedback with regards to how the students are performing. आप अपना content तो तैयार कर सकते हैं अगर आपने knowledge provide करनी है, क्योंकि इसमें दो dimensions हैं. First करें मैं cognitive की बात करता हूँ, and you say कि I want them to have this knowledge at this level, and you can design content, you can design exercises, you can design presentation material जो कि उनको address करे. लेकिन a big part of it is, और जो आपकी flexibility require करती है as a faculty member, वो ये होती है कि क्या वो student एक्चुअली रिस्पॉन्ड भी कर रहा है कि नहीं कर रहा टू दैट कॉन्टेंट. समटाइम्स आपको कोर्स करेक्ट करना पड़ता है, एंड फॉर दैट इफ यू आर लाइक वर्किंग इन दिस पर्टिकुलर सेटिंग इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू कोर्स करेक्ट. लेकिन यू कैन स्टिल, ठीक है, फर्ज करें मैं आप स्टूडेंट्स को खुद पढ़ाता हूँ और मेरे पता है कि लर्निंग आउटकम है. लेट्स एक एक केस, हाइपोथेटिकल केस लेते हैं कि इमेजिन करें कि मैं क्लास में वो लेक्चर नहीं ले रहा. द वे माई लेक्चर हैज़ चेंज्ड is not affected by the fact that I'm in class. I can actually do that very well from a recording and it still is going to meet the the CLOs. Why? Because pehle ye hota tha ki hum log ek topic jo hai wo padhate the, theek hai, aur hum uski practical application nahi karate the. Ab hum log recently ye karte hain ki hum class ke andar jaise hi padhate hain to we have a camera in class, ye balki isi tarah ke ek platform pe hota hai, and then we do that exercise and we show them live ki jo apni theory padhi hai how that is. And then we tell them to replicate that process. And then in the fourth stage, hum usme kehte hain ki isme ye modification karo. So this is how it has changed from before. Before, I would like go there and talk about that topic. Ye, definition, theory, formula, and so on and so forth. So ye change aapko nazar aa rahi hai? Ab iske andar, sir, main sirf thoda end karu. Ab is change ke andar, agar main क्लास में लेक्चर देने के बजाय वीडियो पे दे रहा हूँ लेक्चर, और जो इंटरेक्ट कर रहा है वो उनके साथ वो उन्हीं टर्म्स में इंटरेक्ट कर रहे हैं कि जी ये जो अभी आपने वीडियो देखी है, अब इस प्रोग्राम में ये चेंजेस करो. तो ये डूएबल है. आई एम नॉट सेइंग इट्स इजी, आई एम नॉट सेइंग इट्स नॉट चैलेंजिंग, लेकिन इट इज़ डूएबल आई थिंक. जी सर, I can understand where you're coming from, yeah, and maybe we can have a discussion because I don't want to encroach on everybody else's time. They can, we can maybe have a discussion immediately after the class, and you know, there's some things you can look into. Any other? Ji, sir. Ek unhone pehle aap bataye. Hello, sir. Abhi tak unhone wo force kar. एक तो ये है कि वी वॉन्ट द स्टूडेंट्स टू गो देयर बिकॉज वी वॉन्ट टू रेज देयर स्टैंडर्ड. अब मुझे नहीं पता कि उनकी पॉलिसी लेवल पे, पॉलिसी हायरार्की में किसने डिसाइड किया था यूईटी के कि हमने ये करना है, बट समबडी ऑन दैट हायरार्की डिसाइडेड दैट. एंड द आइडिया इज दिस थिंग दैट वी आर कन्विंस्ड दैट इफ वी इन्फोर्स दिस प्रैक्टिस वी विल प्रोड्यूस बेटर इंजीनियर्स. दिस इज वेयर द ईथॉस इज कमिंग फ्रॉम. वी आर firmly convinced that this practice is going to produce better graduates. Aur agar humne better graduates produce karne hai jo ki compete karenge other universities ke sath in the market or even if they go abroad, so this is something we are going forward. Ab zyada main batata hu ki hum log is liye kyun move kar rahe hain, kyunki Pakistan Engineering Council se compliant hai hum log. Theek hai.
अभी पास फेल वाला स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन वी नो दैट पीसी इज गोइंग टू पुट दैट फॉरवर्ड सून. एंड वन ऑफ द रीजंस व्हाई दे आर पुटिंग इट फॉरवर्ड टू के बिकॉज वी आर नाउ सिग्नेटरीज टू वॉशिंगटन अकॉर्ड. उसकी आप देख सकते हैं, आई विल नॉट गो इनटू दैट लॉन्ग डिटेल बिकॉज वी आर लाइक गोइंग अ बिट ऑफ टॉपिक. लेकिन एक अब हम पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के जो ग्रेजुएट्स हैं स्टार्टिंग फ्रॉम 2016 मेरे ख्याल है, दे आर पार्ट ऑफ दे आर यू नो कंप्लाइंट विद the Washington Accord. Based bottom line ye hai, main long and short batata hu ki they are able to practice as engineers without requiring any equivalence in big parts of most of the countries except the US, I think. Ab Australia, US aur even ke wo visa ke liye apply kar sakte hain based on their degree. Jo Washington Accord hai wo uski bhi kuch requirements, agar aap kisi cheez ka comply kar rahe hain kisi standard ke sath, they want your graduates to be of a certain level and they want them to be at a level which is quantifiable. So this is where it's coming from eventually. Any CLO is on a course to course basis. I didn't get your question really. So, I mean, a particular set of CLOs, देखिए course learning outcome है ना, एक चीज पांच मेरे पास या चार कोर्स लर्निंग आउटकम है, वो एक पर्टिकुलर कोर्स के हैं. फर्स्ट करें वो कोर्स कोई भी कोर्स कर लें, हामियात का भी कोर्स हो सकता है, डिजाइन का भी कोर्स हो सकता है, किसी किस्म का कोर्स है, उस कोर्स के चार लर्निंग आउटकम्स हैं. और हम ये कहते हैं कि वो जो लर्निंग आउटकम है, एक लर्निंग आउटकम मैप कर रहा है किसी PLO को. लेकिन हम ये नहीं कह रहे कि यानी कि जी जी होल्ड, लेकिन जो पूरा डिग्री है उसमें कम्युलेटिवली वो PLO अचीव होना चाहिए. तो हो सकता है कि एक कोर्स में PLO ना अचीव करे लेकिन किसी और कोर्स में वो PLO अचीव कर ले, और जब वो पास आउट हो रहा हो तो वो स्टूडेंट जो है वो PLO अचीव कर ले, ओवरऑल डिग्री में कर ले. जी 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 आप कॉग्निशन की बात कर रही हैं कि एक्टिव लेवल पे कॉग्निशन भी कर सकते हैं तो आपका 100% बिल्कुल 100% नहीं. तो लाइक आई सेड के आपको आई होप कि फ्रॉम दिस पॉइंट ऑन यू रिकॉग्नाइज एंड रियलाइज कि यू हैव ए से दिस थिंग. एंड आई एम वेरी सरप्राइज कि जी वो सिर्फ इफेक्टिव डोमेन पे कर रही है. मेरा ख्याल है कि हमारा एक डेफिसिट है इफेक्टिव डोमेन का क्रॉस सब्जेक्ट्स, जिसको इस्लामियात में पूरा किया जा रहा है. लेकिन आप as a faculty member you can push this agenda or a group of people who are teaching islamiyat ki aap kahenge isme cognitive and you can make an argument. theek hai to hamare bhi bata raha hu kai cheeze humne change ki aur log you come up with the argument and I don't think anybody would deny you that. I would say I can immediately appreciate ke ji cognitive domain se taluq rakhti cheeze aap zarur kare. theek ji जी ये ठीक अगेन दिस इज समथिंग विच वी विल हैव टू एड्रेस. मैं आपकी बात एक तो पहुंचा दूंगा यू नो डिपार्टमेंट लेवल. मेरे जहन में जो चीज़ आती है वो ये कि रिकॉर्डिंग प्रॉब्ली यू विल हैव टू इफ यू फील दैट आउटकम्स हैव टू बी चेंज एंड द कॉन्टेंट इज नॉट डिजर. हम हर दफ़ा लेक्चर देते हैं, हम लोग तो रिकॉर्डिंग नहीं कर रहे. आई कैन सी वेयर इट कम्स फ्रॉम. आप रिकॉर्डिंग के प्रोसेस से गुजरते हैं, इट बिकम्स वेरी अपीलिंग फॉर यू फॉर एनी बडी इवन फॉर माई सेल्फ टू री यूज दैट रिकॉर्डिंग. ठीक है, इवन इस सेशन की भी मेरे पास एक रिकॉर्डिंग पड़ी हुई है और
ये भी एक ख्याल था कि मैं वो रिकॉर्डिंग जो है वो सबको हम शेयर कर देते, लेकिन चीज़ ये होगी कि इसमें एक चीज़ तो ऑब्वियस इफेक्ट होगा जो कि आप लोगों पे आएगा लोड के लिहाज से, कि अगर आप आइडेंटिफाई करेंगे कि जी इसके सी एल ओ से चेंज होने चाहिए, देन आई वुड मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपको शायद कॉन्टेंट भी मॉडिफाई एंड अपडेट करना पड़े, क्योंकि इसके बगैर आप कर नहीं सकते, क्योंकि दैट्स ह्यूज कंट्रीब्यूटर टू वॉट यूर डिलीवरिंग दोज वीडियो रिकॉर्डिंग्स। तो अगर आपके पास इंटरेक्शन के ऊपर भी बहुत लिमिटेड होल्ड है और टाइम जो आपका इंटरेक्शन का है वो भी बहुत विंडो बड़ी शॉर्ट है, then a big part of what you're doing is going to come from the lectures, and if you're going to make massive changes to the CLO, I would think that is going to entail a change in video content. बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल वो सारा का सारा deliverable content है, आप रिकॉर्ड में रखें, अपने फोल्डर में लगाएं, बताएं हमने ये दिया, हैंड आउट्स में भी होता है, कई दफ़ा असाइनमेंट्स में भी होता है। बस इसको बस ये दिस इज द लास्ट क्वेश्चन आई टेक बिकॉज वी आर ऑलरेडी लेट एंड आई एम श्योर के मेनी ऑफ यू हैव लंच और समथिंग, लेकिन कई दफ़ा ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स जो हैं हम लोग उनको ऐसी असाइनमेंट दे देते हैं जो कि प्योरली इस मकसद के लिए होती है कि वो स्टूडेंट्स जो हैं वो पर्टिकुलर नॉलेज गेन करें। तो कॉग्निटिव अगर आपने कोई चीज़ गेन करानी है, और यहाँ पे स्टूडेंट्स क्योंकि हमारे काफ़ी रेजिस्टेंट होते हैं काम करने के लिए, तो फिर वो मेक श्योर करते हैं कि जी वो हैंड रिटन हो और उस पर कमेंट्री है उर्दू में लिखो। मिसाल के तौर पर मैंने एक दफ़ा इस तरह किया था कि इट वाज लाइक अ हार्डकोर इंजीनियरिंग सब प्रॉब्लम, दे वर रिक्वायर्ड टू डू दैट थिंग, क्योंकि असाइनमेंट्स में क्या होता है कि लोग छापा भी लगाते हैं, कॉपी करते हैं, तो अगर वो हैंड रिटन होगी उसमें आप कॉमेंट्री उर्दू में कर रहे हैं, तो देर वॉज लाइक इन माई माइंड दिस आइडिया कि दे विल एटलीस्ट ग्रैप समथिंग ऑफ द कॉन्सेप्ट, एंड दैट वॉज पार्ट ऑफ द डिलीवरेबल। इनफैक्ट हमारे यहाँ तो यही डिलीवरेबल गेज होता है, लेक्चर तो हमारे रिकॉर्ड नहीं हो रहे, सो नो बडी इज एक्चुअली लुकिंग एट द कॉन्टेंट वी आर डूइंग एक्चुअली। वो भी यानी कि एक तरह से एक एडवांटेज भी है कि हमें ये पता है कि अगर हर बंदा हर स्टूडेंट एक वीडियो एक ही वीडियो देख रहा है तो वी हैव अ वेरी क्लियर आइडिया ऑफ वॉट इज बींग डिलीवर्ड एंड इट्स कंसिस्टेंट। हमारा एक प्रॉब्लम ये है कि एक सब्जेक्ट है उसका एक सी एल ओ उसका एक सी डी एफ है, और ऑन द पोडियम एक टीचर एक तरीके से पढ़ा रहा है, दूसरा टीचर दूसरे तरीके से पढ़ा रहा है, तीसरा टीचर इसी तरीके से पढ़ा रहा है, और यहाँ पर डिपार्टमेंट में बात हो रही है कि जी हम एग्जाम कंबाइंड करेंगे, तो वो अपने अंदर एक चैलेंज है। सो इट्स नॉट ऑल डूम एंड ग्लूम इन द हाइब्रिड कोर्सेज, आई थिंक देयर इज अ लॉट ऑफ ईज एज वेल। ठीक है, सो आई होप कि दैट आंसर्स योर क्वेश्चन, फर्दर क्वेश्चंस आई विल एड्रेस लेटर ऑन इफ यू डोंट माइंड। आई जस्ट वांट टू फिनिश यू नो दिस टॉपिक व्हिच इज क्वाइट इंपॉर्टेंट व्हिच इज ऑन कोर्स फोल्डर प्रिपरेशन, एंड उसके बाद जब ये खत्म हो जाए तो फिर जो लोग सवाल जवाब करना चाहें तो कर लें, और जिन्होंने जाना वो अभी भी जा सकते हैं, वैसे तो मैं नहीं रोक सकता। तो बहरहाल हमारे लिए जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब भी सेमेस्टर ख़त्म होता है तो हमने कोर्स फोल्डर जमा कराना है, और की फॉर्मेटिंग भी और कंटेंट जो है वो भी पीसी से आ रहा है अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली, और इसके ही ज़रिए हम देखते हैं कि क्या कॉन्टेंट थी और क्या उसकी क्वालिटी, क्या पढ़ाया उसकी क्वालिटी क्या थी। और ये हम लोग हर सेमेस्टर के एंड पे ऑडिट करते हैं, आप लोग सब लोगों के कोर्स होल्डर्स अगर आप पढ़ा चुके हैं तो वो हम लोगों ने ऑडिट किए थे, और पीईसी हर साल एक दफ़ा आके पूरे साल के तमाम फोल्डर्स और वो रैंडमली उनके पास पूरी लिस्ट होती है किस टीचर ने क्या कोर्स पढ़ाया, और वो हमें कहते हैं कि जी इस टीचर का ये फोल्डर इस टीचर, वो हमसे कोई 30-40 फोल्डर मंगवा के पूरा दिन यहाँ बैठ के हमारे साथ अच्छा सलूक करते हैं जी। और अल्लाह का करना भी ऐसा होता है कि जब भी कोई फोल्डर आता है तो वो या तो उनके पास वही आती है, बड़े स्पेशल किस्म के फोल्डर उनके पास आते हैं जिनमें अजीब अजीब सी चीज़ें। तो भारत ये एनुअल ऑडिट होता है, दिस इज आवर आर लाइक की स्टोन फॉर, ये इसकी टेबल ऑफ कंटेंट है। आई होप हमने लास्ट टाइम या आपकी आपको लास्ट टाइम ये डॉक्यूमेंट्स लेट मिली थी, आपको सी डी एफ लेट मिली थी, मैंने इसको पर्सनली भी काफ़ी पुश किया कि आपको फोल्डर्स डॉक्यूमेंट्स सी डी एफ टाइम पर मिले। आई होप कि दैट हैज़ बीन एन इम्प्रूवमेंट, अगर नहीं हुई तो मुझे प्लीज़ बताएं, मैं उसको दोबारा पुश करूंगा। आपको जो डॉक्यूमेंट मिली होगी उसमें ये तो सारे स्ट्रेट फॉरवर्ड कंटेंट्स हैं, मैं थोड़े से हाईलाइट कर लेता हूं जो कि ओबीई से मुतल्लिक हैं। एक आपकी कोर्स डिस्क्रिप्शन फाइल है सीडीएफ जिसका जिक्र किया, ओबीई डेटा शीट है, आपकी वर्जन टूज हैं ऑफ ऑल असेसमेंट्स, और आपका कोर्स रिव्यू रिपोर्ट है। तो आई एम श्योर कि ऑल ऑफ यू नो इट, लेकिन आई विल जस्ट गो थ्रू दैट वेरी क्विकली। आपकी जो सीडीएफ है उसमें तो हमें ये पता लग रहा है कि हमारी डॉक्यूमेंट क्या हमसे डिमांड कर रही है। सी डी एफ के अंदर हमारी आउटलाइन भी दी हुई है, सी डी एफ के अंदर हमारे सी एल ओज भी हैं, और सी डी एफ के अंदर हमारी मैपिंग भी दी हुई है। अगर आप देखें
course description, reference material, CLO, PLO mapping, and so on and so forth. Is tarah ki shakal mein aapko CLOs nazar aa rahe hain, CLO 1, 2, 3, 4, 5, and so on and so forth. Yahan pe aapko nazar aa raha hai, cognitive domain hai, level 2 hai, PLO 1 se map kar raha hai, ye sari information. Second cheez ye hai ki jo, achha, yahan pe agar aap gaur karenge, ye CLO 1 nahi likha hua, lekin ye jo 1 hai, this is signifying CLO 1, CLO 2, CLO 3, CLO 4, and so forth. So, yahan pe even though explicitly CLO nahi likha hua, lekin yahan pe wo CLO 1 jo hai, wo CLO 1 ke saath map kar raha hai, on the cognitive domain. अच्छा हमने इस तरह की anomalies भी देखी हैं कि PLO 1 जो है वो cognitive, let's say affective domain से ताल्लुक नहीं है इसका. लोगों ने ये किया हुआ है कि PLO 1 के ऊपर कोई चीज की हुई है, जबकि PLO 1 जो है वो affective domain में को address ही नहीं कर रहा. PLO 6, 7, 8, 9, 10, 7, sorry, 7 to 12, they are going to cover affective domain. अगर affective domain की आएगी तो this makes sense. So अगर इसमें भी कोई anomaly है, you can see it. ये भी हमारे लिए काम आसान हो गया, लेकिन सिर्फ ये थोड़ा सा मैं इस पर एम्फोसाइज करता हूँ. और हाइब्रिड में मुझे पता है कि हमारी ये डिस्कशन पहले भी हो चुकी है कि थोड़ा सा डिफरेंट पैराडाइम है, मैं थोड़ा एड्रेस करूँगा. तमाम क्विजेस, तमाम असाइनमेंट्स, तमाम वाइवर्स, हर सवाल जो है वो किसी CLO के साथ मैप होना चाहिए. यहाँ पर मैं एक हाइब्रिड वाले हमारे जो फैकल्टी मेम्बर्स हैं उनका एक सवाल ये था कि अक्सर होता है कि हमारे पास बहुत सारे सवाल हैं, मल्टीपल चॉइस 500, 200, 300 सवाल हैं एग्जाम में, शॉर्ट क्वेश्चन में. तो उसमें मतलब मैंने उस वक्त भी सजेशन की दी थी, बाद में हमने डिपार्टमेंट में डिस्कस किया एंड वी स्टिल एवरीबॉडी इन द डिपार्टमेंट एग्रीज कि उसमें आपके लिए ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस ये होगी कि आप अगर पूल्स बना रहे हैं क्वेश्चन का, यानी आप 100, 300, 400 सवालों का एक पूल बना रहे हैं, तो आप उनको जो पूल्स हैं वो CLOs के मुताबिक बनाएं. इससे आपका आपकी जो एवेल्यूशन ग्रेडिंग प्रोसेस है वो आसान हो जाएगा. ठीक है, तो आपके पास 4 CLOs हैं, आपके पास फिर 4 पूल्स ऑफ क्वेश्चन होंगे और उसको आप इस तरह से एग्जाम में डालें कि अगर आप क्या है क्वेश्चन 1 हो जिस और आपने फर्ज करें इसके अंदर 50 ऑब्जेक्टिव्स पूछ या शॉर्ट क्वेश्चंस हैं या व्हाटएवर या मल्टीपल चॉइस है, तो आप कह दें क्वेश्चन 1 जिसके अंदर 50 शॉर्ट क्वेश्चन हो. तो इंस्टेड ऑफ लाइक फिलिंग आउट 50 क्वेश्चन एंड मैपिंग 50 CLOs, इट्स अ वेरी ऑब्वियसली लेबोरियस एंड टीडियस प्रोसेस. आप क्या करें कि आप सिंपली कह दें कि जो क्वेश्चन 1 के तमाम शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं वो CLO 1 के वो एड्रेस कर रहे हैं और एक ही दफ़ा जस्टिफिकेशन आप लिख दें, और क्वेश्चन 2 के तमाम MCQs जो हैं वो CLO 2 के साथ मैप कर रहे हैं. लेकिन आपने करना ज़रूर है, क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो फिर हमें इंडिविजुअली करना पड़ेगा. तो आपको जब एग्ज़ाम में और अपलोड भी करेंगे आपको इंडिविजुअली नहीं करना पड़ेगा, आपको सिर्फ क्वेश्चन 1 के कम्युलेटिव मार्क्स, क्वेश्चन 2 के कम्युलेटिव मार्क्स ऐड करने पड़ेंगे. बहरहाल हमारा जो OBE शीट का काम था वो हमारे इस चीज़ से बड़ा आसान हो गया है कि आप अपने कोर्स में जाते हैं और वो आपको OBE शीट जनरेट कर देता है. और हम CU ऑनलाइन के अंदर, जैसा आपको पता ही है, मेरा ख्याल है सबको पता है कि आप मार्क्स में जाके, और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने यहाँ पे एक एक सवाल डालना है. तो ये मैं आपसे कह रहा हूँ कि यहाँ पर 50 सवाल 100 सवाल 200 सवाल डालने के बजाय 3-4 सवाल डालें और उसके अंदर मेक श्योर दैट ऑल द पार्ट्स आर और बिलोंग टू दैट CLO, और चाहे वो अलग अलग चैप्टर्स के भी हों. ठीक है, लाइक वी. और वर्जन 2 भी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने लिखा है कि ये तमाम सवाल CLO 2 से मैप कर रहे हैं, तो आपने बताना है कि वो CLO 2 से क्यों मैप कर रहे हैं. ये एक जस्टिफिकेशन दी हुई है कि ये एक सवाल दिया हुआ है और इसका वर्जन 2 है जिसमें सवाल के सामने उन्होंने बताया हुआ है कि जी ये. और बाय द वे, अगर आपको याद हो हमने जो बनाया था उस पर हमने बताया था कि डिफरेंट वर्ब्स हैं जो कॉरेस्पॉन्ड करते हैं. बाय द वे, इस पर भी लोग चीटिंग करते हैं, वर्ब का इस्तेमाल कर लो चाहे वो उसकी तुक बने ना बने जस्टिफिकेशन के अंदर, ये ना करिएगा काइंडली. तो बहरहाल दिस इज ए जस्टिफिकेशन ऑफ व्हाई दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज पार्ट ऑफ CLO 1. ठीक है, अब गौर करें कि इसके अंदर भी जो है वो, ये तो एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, लेकिन यू कैन हैव नंबर ऑफ क्वेश्चंस. हाँ नहीं, ज़रूरी नहीं है, लेकिन नहीं कहने के इट्स नहीं, नहीं क्वेश्चन में भी ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है. सर वो अभी हम डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद हम चीटिंग के ऊपर भी करते हैं. मैं जरा जी सर वो एड्रेस इट, इनफैक्ट इट्स नॉट पार्ट ऑफ दिस डिस्कशन राइट नाउ.
तो चीटिंग को हम आगे एड्रेस कर लेंगे. मैडम आपका कोई उनसे अच्छा मैंने कहा सर मैंने कहा जल्दी से मैं चाह रहा हूँ कि आई जस्ट वांट टू फिनिश इट ऑफ सो दैट ठीक है. कोर्स रिव्यू रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है प्लीज. अक्सर हमारी ये शिकायत है हमारे जो लाइट फैकल्टी इन्हें हमारे दोस्त एलाइज हमारे एलाइट फैकल्टी मेम्बर्स हैं अक्सर कोर्स रिव्यू रिपोर्ट्स जो हैं वो हमारे पास खाली आती हैं. कोर्स रिव्यू रिपोर्ट जो है उसमें इसके कुछ पार्ट्स हैं मुझे पता नहीं आपको नज़र आ रहा होगा नहीं नज़र आ रहा होगा मैंने इसको आगे बिचू में डाल दिया है. एक तो ये क्लियर है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ग्रेड्स है. एक है सी एल ओ अचीवमेंट और सी एल ओ अचीवमेंट में जो परसेंटेज है वो परसेंटेज ये है कि कितने परसेंट ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने सी एल ओ अचीव किया है. सो दैट्स द परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स. और थैंकफुली टी यू ऑनलाइन जब ओ बी रिपोर्ट प्रोड्यूस करता है तो उसके नीचे जो है वो सी एल ओ अटेनमेंट और पी एल ओ अटेनमेंट दी हुई होती है. तो काइंडली इस इंफॉर्मेशन को वहाँ पर फिल कर दें वो कि वो आपकी जो ओ बी शीट है उसमें मौजूद है लेकिन हमें थोड़ी आसानी हो जाती है और रिक्वायरमेंट भी है. इसी तरह से आपने पी एल ओ अचीवमेंट डालनी है जिस तरह पी एल ओ की. ये जो एक डॉक्यूमेंट बाय द वे तो अक्सर लोग जो फिल नहीं कर रहे मैं से मेरी दरख्वास्त है कि काइंडली अगर आप मेरी हेल्प करें आसानी होगी. सेकेंड चीज़ ये है कि अगर इसमें चौथा पॉइंट देखें वो ये है कि लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स हुए पास द कोर्स बट फेल द पी एल ओ. ये इंफॉर्मेशन हमारे लिए एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है एंड इट इज़ ईजी फॉर द टीचर टू क्योंकि आपके क्लास में क्या होंगे 4, 5, 6, 10 केसेज होंगे एंड easy for you to pull that information and put it in a document. Like for us to go through a whole sheet of like thousands of students per course and look ke ji kaun se student hai jo pass hua hai lekin usne PLO ye wala fail kiya ye wo wala fail kiya. So ye is important information hamare liye bahut important hai. And last but not the least usi course review report mein aapne hame feedback deni hai ke I want to be part I want to suggest changes in the CLO or I want to be part of the process of changing the CLO. Aur jahan tak mera experience hai ki kabhi bhi kisi ne agar CLO ki review ki baat ki hai it is always entertained. Especially hamare jo naye HOD hain is very very forward looking in this regard. He is very proactive in this and he is very hands on when it comes to you know implementation of OBE. Theek hai to kindly ye dekh le aur I'll just finish it with this thing ke ye देख लें कि हमारी ये डॉक्यूमेंट्स दिस इज व्हाट इट शुड लुक लाइक. पीएलओस जिन्होंने पास की और वो स्टूडेंट्स जिन्होंने कोर्स पास कर दिया लेकिन पीएलओ टू में एक ने 41% लिया एक ने 43% लिया इन्होंने पीएलओ अचीव नहीं किया. और यहाँ पे आपकी सजेशंस हो सकती हैं जिसके अंदर आप कह दें कि जी मैंने आगे पीएलओ चेंज करनी है. तो मेरा ख्याल है कि ये दिस इज बेसिकली इट एंड आई जस्ट वेरी क्विकली show you this document के end पे जो कुछ lab का content है कि इसके आखिर में मैंने facts कुछ डाले हुए हैं that are frequently asked questions. So I hope के they would answer your ये 2-3 pages के ऊपर हैं. ये अक्सर ये सवाल होते हैं तो मैंने उनको यहाँ पे तहरीर कर दिया है. ये मेरे ख्याल important है कि as a teacher I should contribute to the development of CLOs and I should design the course and content according to the CLOs. जब मैं evaluation कर रहा हूँ तो मेक श्योर करूँ कि वो CLOs को मैं टेस्ट कर रहा हूँ और मैं मेक श्योर करूँ कि सारे के सारे CLOs जो हैं वो इम्तहान में इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हों और कवर्ड हों. ऐसा ना हो कि मैं CLO कवर ना कर रहा हूँ आखिर में मैं एक सवाल दे दूँ इस डॉक्यूमेंट थोड़ा बहुत कोई हो तो यू कैन ऑलवेज कॉन्टैक्ट द HOD. मैंने जैसे कहा ना कि हमारे जो HOD हैं ही हमारे चेयरमैन साहब आपके पास आए थे और HOD साहब आए थे. And they actually deliver these training to other universities. Like we have been training other universities in these areas, so they are very, very like competent in these areas, and they are very appreciative and empathetic with regards to all your concerns. I would strongly suggest, and especially if you are Islamiyat ke ek teacher jaane ke bajaye jo 4-5 teachers Islamiyat padha rahe hain, you can form a document and you know forward the request directly to the office, and I'm sure they will be, you know. Baral, this is pretty much it from me. If you have any questions with regards to the course folder development, feel free to ask me. Varna, sure. Ji ji. पैसे लेते हैं जी हमसे काफी सारे पैसे लेते हैं जिसमें हमारी कोई सही नहीं है और काफी सारे होते हैं 10 millions में.
It's not consultancy. They're also the standards body. Okay, so we cannot be a PEC accredited body unless PEC gives us accreditation. To give us that accreditation, they visit us and they charge us money for that. Evaluate hua hai, is the we evaluate hua hai, end of the semester. I'm not aware of what feedback was given, lekin main, I'll pass that information. Ek to aapne jo baat ki na, in terms of content. ठीक मैं ये पास ऑन कर लेता हूँ कि क्योंकि आई डोंट हैव दैट चैनल ऑब्वियसली टू पास ऑन दैट फीडबैक बिकॉज आई डोंट हैव ऑल द फीडबैक इटसेल्फ बट वो सारी फीडबैक कलेक्ट होके ठीक है वो सारी फीडबैक जो है एक जगह डॉक्यूमेंट होती है एंड द एचओडी गेट्स दैट फीडबैक उन चार्जेस ऑफ से होते होते वो एचओडी के पास चली जाती है एंड दैट डॉक्यूमेंट एग्जिस्ट एट द एंड ऑफ एवरी सेमेस्टर तो वो आप लोगों को पास ऑन हो रही है नहीं हो रही वो ठीक है ठीक है मैं मेक श्योर करता हूँ कि आप लोगों के पास बहुत शुक्रिया थैंक यू